वॉबनर इंजन एक सिंपल स्टीम या कंप्रेस्ड एयर इंजन होता है। इसमें पिस्टन सिलेंडर के अंदर आगे पीछे चलता है। जब स्टीम या एयर सिलेंडर में जाती है तो पिस्टन को धक्का देती है। पिस्टन से जुड़ा हुआ शाफ्ट घूमता है। सिलेंडर थोड़ा सा हिलता, वॉबल करता है, जिससे इनलेट और आउटलेट पोर्ट्स अपने आप ओपन और क्लोज होते रहते हैं। इस कंटिन्यूअस मूवमेंट से शाफ्ट घूमता रहता है और मैकेनिकल एनर्जी पैदा होती है।